हेलो फ्रेंड्स, रैंकर्स अड्डा यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बिहार विधानसभा भर्ती जूनियर क्लर्क एडवर्टाइजमेंट नंबर 0/2018 का टाइपिंग टेस्ट का डेट आ चुका है फ्रेंड्स, और एडमिट कार्ड भी किस दिन डाउनलोड होगा वो भी बताया जा चुका है। तो फ्रेंड, जिन लोगों का भी इसमें रिजल्ट हुआ है, सीबीटी का जो एग्ज़ाम हुआ था बिहार विधानसभा जूनियर क्लर्क के लिए, तो वो अपना टाइपिंग टेस्ट का डेट देख सकते हैं और एडमिट कार्ड किस दिन डाउनलोड होगा, मतलब कि 5 फरवरी 2019 से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और पटना में किस दिन होगा, तो इस वीडियो में हम कम्प्लीटली उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर के बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि इससे संबंधित कोई भी हम जानकारी लेकर आएँ तो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि हम बिहार विधानसभा के ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं। तो आपको ले चलते हैं, देखिए आपको नोटिफिकेशन दिखाते हैं कि नोटिफिकेशन आपका क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग एग्जामिनेशन फॉर रिक्वायरमेंट। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका था ऑनलाइन लिंक इक्वेटेड स्कोर कार्ड, जो कि हम वीडियो ऑलरेडी दे चुके हैं। और ये था आपका रिजल्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो आपका जूनियर क्लर्क का रिजल्ट भी आ चुका है और स्कोर कार्ड भी आ चुका है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है रिजल्ट के पीडीएफ का, और उसी के नीचे कट ऑफ होगा, तो अपना वो देख लीजिएगा। और आपका कितना नंबर आया वो भी आप चेक कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे चेक कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स, ये जो इम्पोर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट का है, इसका भी डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, तो वहाँ से आप जाकर देख लीजिएगा। फिलहाल आपको यहाँ से हम दिखाते हैं और एक एक चीज़ दिखा देते हैं आपको कि कब कैसे क्या होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो में बने रहिए। हम इसको डाउनलोड करते हैं फ्रेंड्स। इम्पोर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट एडवर्टाइजमेंट नंबर 0/2018। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए डाउनलोड हो गया, आपके सामने पेज ओपन हो रहा है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम पढ़ के आपको सुना देते हैं कि क्या बोला गया है इस नोटिस में। देखिए, बिहार विधानसभा सचिवालय आवश्यक सूचना बोला गया फ्रेंड्स कि बिहार विधानसभा सचिवालय में विज्ञापन संख्या 0/2018 के अंतर्गत कन्या लिपिक मतलब कि जूनियर क्लर्क के पद पर सीधी भर्ती हेतु दिनांक 12 दिसंबर 2018 से 15 दिसंबर 2018 तक आयोजित कंप्यूटर आधारित परीक्षा मतलब कि CBT-2 में सफल अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि 1 नंबर पॉइंट है आपका, हिंदी एवं अंग्रेजी कंप्यूटर आधारित टंकरण जांच परीक्षा मतलब कि टाइपिंग टेस्ट हिंदी एंड इंग्लिश दिनांक 12 फरवरी 2019 को पटना में आयोजित होगी। आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा फ्रेंड्स 12 फरवरी 2019 को पटना में आयोजित होगा। ठीक है, सेकेंड नंबर है परीक्षा केंद्र, परीक्षा का समय, परीक्षा का केंद्र मतलब कि एग्जाम सेंटर एंड टाइम ऑफ एग्जाम, परीक्षा का समय एवं अन्य निर्देश पत्र मतलब कि एडमिट कार्ड पर अंकित होगा। आपका एडमिट कार्ड पर ये परीक्षा का केंद्र, परीक्षा का समय दे दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और थर्ड नंबर पॉइंट है अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र दिनांक 5/2/2019 को 2 बजे अपराह्न मतलब कि PM 2 PM से बाहर बिहार विधानसभा के वेबसाइट www.vidansabha.bihar.nic.in से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आपका कुछ इम्पोर्टेंट नोटिस जूनियर क्लर्क से संबंधित। तो आपका जो 5 तारीख से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं 5 फरवरी से, और आपका 12 फरवरी को एग्जाम होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा मतलब कि। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूं कि जानकारी समझ में आ गया होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।